आओ बच्चों, पजल बनाते हैं। ये देखिए, ये क्या बनेगा? गैस करो, ये क्या बनेगा? पूंछ लग गई, पैर लग गया, उसके अब कान लग गए हैं, पैर लग गए, ये आगे उसके हाथ लग गए। ओह, ये कंगारू का बच्चा है। चलो नेक्स्ट देखते हैं क्या आता है। वाह, ये क्या है? ओ, टांगे लग गई उसकी, अभी उसकी बॉडी लग रही है। ओ, पीछे की टांगे लग गई, ओ, पूंछ भी लग गई। ये है जिराफ, जी फॉर जिराफ। वाओ, ये क्या लग रहा है आपको? वो पैर लग गए, वो आधा बन गया। ये आई थिंक क्या है? आपको कुछ समझ आ रहा है? यस, ये है सी फॉर कैमल। क्या है?